मेरी चिंता मत करो, आई एम ओके। तुम इतना क्यों डर रही हो? तुम्हारी वजह से मैं डर रही हूँ। तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी और मैं तुम्हें अकेले कहीं नहीं जाने दूंगी। तुम जहाँ जाओगे मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। पता है मुझे। मैं बस इतना जानती हूँ कि तुम्हें कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा। मैं ये सब तुम्हारे साथ खुश रहने के लिए नहीं कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम्हें ज्यादा तकलीफ ना हो। तुम चाहती हो ये एक्सेप्ट करके मैं जाके घर में बैठ जाऊं, और तुम चाहती हो मैं बकवास पेंटिंग बना के अमीरों को बेच के खूब पैसा कमा करके किसी अमीर लड़की से जाके शादी कर लूं, खूब नाम कमा लूं और उसके बाद अपनी जिंदगी एक राजा की तरह बिताऊं। फिर तुम्हारा क्या होगा? हाँ,